तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ सर हैं किट्टू जी, और यहाँ पर हमारी मैडम है नेहा जी। ड्यूटी पे ये ड्यूटी पे है, क्योंकि ये जो साहब जी हैं ये कहीं भी घुस जाते हैं घास पतवार में, और इसके शरीर में कीड़ा वगैरह घुस जाता है। एक हाथ दो। हाँ, तो उसी को ये ढूंढ के निकाल रही है। डेली और मेरा ड्यूटी है। और हमारे किट्टू सर आराम फरमा रहे। किट्टू रुको रुको देखिए, रुको रुको रुको। और बीच बीच में आप इसका साउंड तो सुने ही है ना। ये है इसका साउंड, वो भी डराने का। कायदे से करो।